भाईंदर पूर्व येथील गोल्ड नेस्ट परिसरात असलेल्या मनपा संचलित स्वर्गीय गोपीनाथ मुंडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सच्या स्विमिंग पूलमध्ये बुडून अकरा वर्षीय ग्रंथ हसमुख मुथा या चिमुकल्याचा आज सकाळी मृत्यू झाला मुथा यांच्या मृत्यूची बातमी समजताच त्यांच्या कुटुंबावर दुःखाचा डोंगर कोसळला मुथा यांच्या वडिलांच्या मते स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सच्या कर्मचाऱ्यांच्या हलगर्जीपणामुळेच त्यांच्या मुलाचा जीव गेला आहे अकरा वर्षाच्या मुथा यांच्या अचानक मृत्यूमुळे त्यांच्या समाजातही शोककळा पसरले असून समाजातील अनेक लोक भाईंदरच्या तुंगा हॉस्पिटलमध्ये एकत्र जमून पीडित कुटुंबाला धीर देत आहे मनपा संचलित स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मध्ये झालेल्या या दुर्घटनेमुळे शहरातील नागरिकांमध्ये तीव्र रोष पसरला आहे भाजपचे आमदार नरेंद्र मेहता देखील या चिमुकल्याच्या मृत्यूची बातमी ऐकताच तुंगा हॉस्पिटल मध्ये पीडित कुटुंबाची भेट घेण्यासाठी आले होते स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सच्या कर्मचाऱ्यांच्या निष्काळजीपणामुळे आपला लाडका मुलगा गमावलेले वडील दोषींवर लवकरात लवकर कठोर कारवाई करण्यात यावी अशी मागणी करत आहेत जैन पाँच सौ परसेंट वहाँ के लाइफ जो तो सिक्योरिटी और गार्ड होते हैं उनकी मिस्टेक अगर बच्चे का वो ध्यान रखते तो आज बच्चा हॉस्पिटल में नहीं होता उनको प्रॉपर जब वो बच्चा स्विमिंग में सीखने जा रहा था तो उनकी एक जिम्मेदारी रहती है कि बच्चे को सिखाते टाइम लाइफ गार्ड वहाँ रहे लेकिन वहाँ कोई भी लाइफ गार्ड नहीं था जिसके कारण आज ये हादसा हुआ बड़ा तो मैं चाहता हूँ कि प्रशासन इस पर तुरंत ध्यान दे और जल्द से जल्द, जल्द इन सबको गिरफ्तार करके कार्रवाई करे मेरा बेटा लास्ट सात दिन से मेरा महेंद्र स्पोर्ट्स क्लब में स्विंग सीखने जा रहा था आज सुबह ग्यारह बजे का उनका संडे का था नॉर्मली शाम को सात से आठ का होता है संडे था इसके लिए उनका बैच आज सात से आट, सुबह ग्यारह से आठ बजे का था ये घटना हुई तब मुझे ग्यारह सवा बारह बजे यहाँ से फोन आया मेरे फ्रेंड लोग जो उनके साथ जाते हैं कि भाई आप जल्दी से टुगा हॉस्पिटल पहुंचिए मैं टुंगा हॉस्पिटल पहुंचा तब मुझे पता चला कि ऐसी ऐसी घटना हुए मेरा बच्चा इस दुनिया में अब रहा नहीं ये अब लापरवाही स्पोर्ट्स क्लब के अंदर लाइफ गार्ड वालों की है कि जब साइंस ऐसा कहता है कि कोई भी बॉडी अगर पानी के अंदर तैरती है पानी भर जाता है उसके 10 मिनट तक पानी के ऊपर तैरती है तब तक वो लाइव रहता है वो जीवित रहता है अगर वो लाइफ गार्ड वाले उन्होंने वहाँ पे अगर ध्यान दिया होता तो आज मेरा बच्चा मेरे पास होता ऐसी घटना घटती नहीं मैं निवेदन करना चाहता हूँ स्पोर्ट्स क्लब के मेम्बर से और जहाँ पे मेरा भयेंद्र की पब्लिक वहाँ पे स्पोर्ट्स क्लब में बच्चों को भेजती है तो कृपया करके सब सेफ्टी के साथ अपने बच्चों को वहाँ पे भेजें कि मेरे बच्चे के साथ जैसा हुआ किसी और के साथ ऐसा नहीं हुआ ऐसा मेरा हाथ जोड़ के निवेदन सुबह ग्यारह बजे जाता है पे उनका था। कितने बजे घटना हुई क्या बताएगा ये पौने बारह से बारह बजे के बीच में मेरे हिसाब से होनी चाहिए मुझे सौ बारह बजे फोन आया इसके लिए बहुत सारे बच्चे थे उनके साथ हाँ, उनके साथ कोई नहीं था बच्चे लोग बच्चे जब बाहर निकलते हैं स्विमिंग में से तब है ना जब ग्रुप वाले बोले भाई ग्रंथ आया नहीं है तो वापस वहाँ पे देखा कि उन्होंने ये स्पोर्ट्स क्लब के मेंबर जो मेंबर में वहाँ के लाइफ गार्ड है उनकी ही ये अव्यवस्था है और क्या बोल सकते हैं की उनकी लापरवाही से हमारे बच्चा आज हमने खो दिया है क्या आह्वान करेंगे मैं ये आह्वान ऐसा करूंगा कि जो भी ये कार्य करते हैं, जिसको इन्होंने ठेकेदार में दिया है उनके ऊपर पूरी कार्रवाई की जाए और जो ये लाइफ गार्ड है उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और फ्यूचर में ऐसी कोई घटना न बने ऐसी हम मांग करते हैं नायंदरचा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स स्विमिंग पूलमध्ये एका अकरा वर्षाचा तरुण मुलाचं डुबून मयत झालं आहे आणि हा मुलगा माहिती पडली की गेल्या सात दिवसापासून स्विमिंग शिकायला जात होतं आता ज्यावेळी मुलगा एखादा स्विमिंग शिकायला जातो म्हणजे त्याला स्विमिंग कोचेस जे असतात आणि प्रत्येक ठिकाणी स्विमिंग पूलला गार्ड ह्यासाठीच ठेवतोय कुठल्याही असं घटना घडू नये आता ही घटना घडली आहे तर नक्की याच्याबद्दल एफ आय आर केलेली आहेत आता, के आता इन्व्हेस्टिगेशन ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन करतील पण प्रथमदर्शी ही नक्कीच आहे की लाईफ गार्डची यामध्ये चूक मोठी आहे असं तरी दिसून येते तरी आता मी आलेलो का हसमुख ज्यांचा मुलगा आहे तो माझे मित्र आहेत मी त्यांना आज सांत्वना देण्यासाठी या ठिकाणी आलेलो आहे नेनंतर आणि नक्कीच यावर उचित चौकशी आम्ही करायला लावतो